मतलब बांध के घर में नहीं रख सकते और मुंह धुल दोगे मरने के बाद इसके। मस्त नहीं, हम तुम्हारे प्रश्नों के उत्तर दे रहे हैं। फालतू बात छोड़ो, बहुजिया गुना बहुजिया कहाँ है? कहाँ जा रहे हो देवर जी? एक एक अंग देगा। नीली गोटी नहीं मिल रही, मिल गई। हाँ वही हम बहुत देर से पूछना चाह रहे थे, नीचे काहे बैठे उतनी देर से, ऊपर काहे नहीं बैठ रहे हैं? जब तक बहुरिया हमसे माफी नहीं मांगेगी, क्षमा प्रार्थना आलोचना की भीख नहीं मांगेगी, तब तक मैं अन्य जन का त्याग करूंगा, न खाऊंगा, न पीऊंगा, न सोऊंगा। ये मेरी भीष्म प्रतिज्ञा है। लैट्रिन बाथरूम सब यही करूंगा, हिलूंगा नहीं। की वीडियो जब खाओगे पियोगे नहीं तो लैट्रिन बाथरूम कैसे करोगे? हम कर लेंगे, ठीक? तो अभी हमको तो मना कर रहे थे यहाँ करने के लिए। हाँ तो हमने भीष्म प्रतिज्ञा ली है ना,